अंकल जी कितना दूर है? ये रहा, बस आगे बस। इतनी देर से आप यही बोल रहे हो। अब मैं तुम्हें मकान देखे ना, हाँ। अब मैं मकान दिखा दूंगा। बताओ। ये रहा, यहाँ पे आओ ऊपर, यहाँ पे आओ। कहाँ है? यहाँ पे तो आओगे तभी पेड़ लग रहा है सामने। हाँ।